हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल शीतस वर्ल्ड। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि टेलीग्राम पे साउंड इफ़ेक्ट क्यों नहीं आता है। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हम लोग टेलीग्राम ओपन करेंगे, तो वहाँ पे हम लोग उसको ज़ोर से सेलेक्ट करेंगे, तो फिर हम लोग का ऐप इन्फो का ऑप्शन आएगा, उसको ओपन करेंगे एंड देन नीचे स्क्रॉल करते समय नोटिफिकेशंस आएगा, वहाँ पे अलाउ साउंड को हम लोग ऑफ होगा तो उसको ऑन कर देंगे। अलाउ साउंड ऑफ था इसलिए हम लोग का नोटिफिकेशंस का जो साउंड है वो नहीं आता था, तो अलाउ साउंड को ऑन कर देंगे एंड देन इसके बाद से आपकी जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन हो गया। अब आपको साउंड आएगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। यही था, अब आपको प्रॉब्लम जो है वो सॉर्ट आउट हो चुका है। सो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय बाय।